दोस्तों आज हम बात करेंगे तेजस्या कफ रिलीफ ड्रॉप्स के बारे में। ये जो तेजस्या कफ रिलीफ ड्रॉप है ये आयुर्वेदिक हर्बल फॉर्मूला इसके अंदर होता है और ये जो है हमारे इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने के लिए बेहद अच्छी आयुर्वेदिक औषधि होती है। जब भी मौसम बदलता है, खांसी, सर्दी, जुकाम, अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, कई तरह की एलर्जीज, कई तरह के बैक्टीरियल इन्फेक्शन, वायरल इन्फेक्शन हमें हो सकते हैं। ओके, कई बार हमारी प्लेटलेट कम हो जाती है ना, TCL बढ़ जाता है ना। तो ये जो चीज होती है ना, इनको ठीक करने के लिए, प्रॉब्लम को दूर करने के लिए ड्रॉप बेहद कारगर है। इसकी तासीर थोड़ी गर्म होती है और ये हमें सर्दी, खांसी, जुकाम, कफ, खांसी मतलब जो भी कफ जमा है, ब्रोंकाइटिस, सभी में आराम देती है। इसका आप जो है यूज अपने डॉक्टर की राय से कर सकते हैं। बेहद फायदे इसके मिलते हैं।